आज मैं गया था जंगल में और वहाँ पे मुझे ये टायर मिला और बस इतना ही नहीं, इसके सामने तो एक और भी पड़ा था। ऐसा करते करते मुझे इतना सारा टायर मिल जाता है और इसका लेकर मैं सीधा अपने घर पर आ जाता हूँ। लेकिन गाइस इसे जंगल में फेंकता कौन है? अरे जो भी हो जाए, अब तो ये सारा मेरा हो गया। चलो इससे का यूज करके कुछ चीज बनाते हैं। इसका यूज करके एक रिमोट कंट्रोल कार बनाते हैं। अरे देखा, आप लोग फिर से वीडियो को लाइक करना भूल गए। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, शर्माने का कोई बात नहीं है। और कार बनाने के लिए सबसे पहले मैं इस वाले गियर मोटर को ले लेता हूँ और इस वाले टायर्स को इसमें लगा रहा हूँ। तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसा ही मजेदार वीडियोस रोज आता रहेगा। और कमेंट कर दो, नेक्स्ट पार्ट जल्द ही आएगा।